नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। तो देख सकते हैं आज मेरे पास एक फ्रॉन्टेक का टीवी ट्यूनर आया है। देख सकते हैं फ्रॉन्टेक एलईडी टीवी बॉक्स। और इसका जो मेन प्रॉब्लम है ये ऑन नहीं हो रहा है, मतलब चालू नहीं हो रहा है। तो देख सकते हैं ये फ्रॉन्टेक का टीवी ट्यूनर है, ठीक है। और इसका मॉडल नंबर भी आप लोग देख लीजिए, फ्रॉन्टेक एलईडी टीवी बॉक्स मॉडल नंबर 06 देख सकते हैं। तो चलिए मैं पहले इसको टेस्ट करके आपके सामने दिखाता हूँ इसमें क्या प्रॉब्लम हो रहा है, और उसका बाद इसका सॉल्यूशन कैसे होता है वो भी दिखाएंगे। तो ये मेरा ये 5 वोल्ट से चलता है, देख सकते हैं ये 5 वोल्ट का है। और मेरे इधर एक 5 वोल्ट का ये एडाप्टर है, तो मैं इसको कनेक्ट करता हूँ यहाँ पे और पावर देता हूँ। और अभी मैं इसको यहाँ से कनेक्ट करता हूँ, देख सकते हैं जैसे ही मैंने लगा दिया इसका पावर लाइट ऑन नहीं हो रहा है, देख सकते हैं। और ये देख सकते हैं इसका ये पावर स्विच है, पावर स्विच को मैंने प्रेस कर रहा हूँ फिर भी ये ऑन नहीं हो रहा है। और मैं आप लोगों को इधर वोल्टेज चेक करके भी दिखा देता हूँ, देख सकते हैं इधर मेरा 5 वोल्ट आ रहा है और इधर ये मेरा टीवी ट्यूनर ऑन नहीं हो रहा है। तो चलिए इसका कैसे सॉल्यूशन होता है वो भी हम आप लोगों को आज दिखाएंगे। और इसको साथ साथ इसको पहले इसको खोल लेते हैं। तो मैंने इसका तीनों को तीनों स्क्रू निकाल दिया। अब इसको बाजू में रख देते हैं और इसको टीवी ट्यूनर को खोल के देखते हैं। ये स्पीकर का कनेक्टर है, देख सकते हैं आप। स्पीकर का कनेक्टर को पहले डिस्कनेक्ट कर देते हैं, डिस्कनेक्ट कर दिए। अब ये टीवी ट्यूनर आ चुका है। तो देख सकते हैं ये टीवी ट्यूनर का बोर्ड है। और इधर गौर तरीके से देखिए, ये पहले किसी इंजीनियर ने काम किया था होगा ये शायद, इसको अच्छे से क्लियर भी नहीं किया और ये काला कर दिया यहाँ पे। पता नहीं कैसे खुला था ये एसएमडी कंपोनेंट रेगुलेटर को, शायद मोमबत्ती या गैसलाइट एयर से खुला था शायद। तो अभी पहले हम क्या करेंगे, इसका जो रेगुलेटर है इसी को हम चेक करते हैं। तो मल्टीमीटर को हमने बाजार मोड में रख दिया, अभी टेस्ट करके देखते हैं। देख सकते हैं 0 ohms। एक एक करके रेगुलेटर को चेक करते हैं। तो सही है, शायद यही खराब होगा। इसमें से ज़्यादा ohms दिखा रहा है। जो कि पावर ऑन नहीं होने का मतलब है ये, देख सकते हैं ये जो पावर का कनेक्शन है, पावर का कनेक्शन डायरेक्ट ये रेगुलेटर पे आता है। और ये देख सकते हैं गौर तरीके से, इसका जो ये रेगुलेटर है ये फटा हुआ दिखा रहा है। मैं आपको खोल के दिखाता हूँ, देख सकते हैं ये फट चुका है, इसकी वजह से ये शायद ऑन नहीं हो रहा है। और तो पहले मैं इसको खोल लेता हूँ और उसके बाद दूसरा लगा के टेस्ट करके देखता हूँ। तो चलिए मैं, आप चाहे तो ब्लोअर से भी इस्तेमाल करके इसको खोल सकते हैं, नहीं तो सोल्डर आयरन से भी। तो मैं सोल्डर आयरन से इसको खोल के देखता हूँ। यहाँ से आप अगर ज़्यादा सा एक साथ सोल्डरिंग दे दोगे तो ऑटोमेटिकली ये रिमूव हो जाएगा, देख सकते हैं। और ये रिमूव हो चुका है। और देख सकते हैं कितना गंदा तरीके से उसने काम किया था और शायद इसको छोड़ दिया है मेरे हिसाब से। तो यहाँ पे जो रेगुलेटर लगा हुआ है वो दूसरा लगा दिया था, इसके लिए ये फट चुका था शायद। तो मैं इसको अच्छे से क्लीन कर देता हूँ। और इस टाइप का जो भी टीवी ट्यूनर है, यहाँ पे जो रेगुलेटर वगैरह है, पावर ऑन नहीं होने का मतलब ये रेगुलेटर का ही ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। तो देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे तरीके से साफ़ कर दिया। और जो
ये फटा हुआ दिख रहा था, ये देख सकते हैं, ये रेगुलेटर फटा हुआ है। और ये तो अभी तो मेरे को नंबर भी मालूम नहीं चल रहा है, शायद इसका था या नहीं था मेरे को नहीं पता, तो मैं दूसरा ला के आपके सामने दिखाऊंगा। ठीक है, तो मैं इसको और एक बार अच्छे तरीके से साफ कर लेता हूँ। और मैं आप लोगों को एक बार और एक जानकारी दे देता हूँ। यहाँ पे जो रेगुलेटर लगा हुआ है, ये एक 3.3 और यहाँ पे जो रहेगा वो भी 3.3 वोल्ट का ये रेगुलेटर लगा रहेगा यहाँ पे। तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। तो देख सकते हैं, ये हमारे पास एक एक रेगुलेटर जो कि 3.3 का ये रेगुलेटर है, ये देख सकते हैं अच्छे से, ठीक से क्लियर से दिखाई नहीं दे रहा है, देख सकते हैं अभी ये रेगुलेटर है, इसको हम अभी यहाँ पे लगाएंगे। और इसको हम सोल्डरिंग आयरन से ही इसको बिठा देंगे यहाँ पे। क्योंकि हमें अभी यहाँ पे ब्लोअर का ज़रूरत नहीं है। तो देख सकते हैं ये अच्छी तरीके से बैठ चुका है, ये जो मैंने रेगुलेटर लगाया है। और अभी हम इसको पावर देके टेस्ट करके देखते हैं। और मैंने जो यहाँ पे रेगुलेटर लगाया है, ये 3.3 वोल्ट का ही रेगुलेटर है, जो कि यहाँ पे ये दोनों 3.3 ही लगता है, मैंने इससे पहले देखा था। तो अब चलिए अभी मैं इसको पावर देके टेस्ट करके आपके सामने दिखाता हूँ। ऐसे ही देख सकते हैं कनेक्टर अभी भी हमारा लगा हुआ है, इसको हम पावर दे देंगे। पावर दे दिया, देख सकते हैं ये मेरा ऑन हो चुका है और शायद ये रेडी भी हो चुका है। देखिए ये ऑन हो रहा है, देख सकते हैं ये अभी रेडी हो रहा है। जैसे मैंने एक बार पावर प्रेस कर दिया, फिर से ऑन ऑफ हो रहा है, शायद पावर स्विच ठीक से प्रेस नहीं हुआ। देख सकते हैं पावर स्विच प्रेस हो गया है और ये लाइट स्टैंड बाय जल रहा है और शायद इसका डिस्प्ले भी दिखाएंगे। तो मैं इसको VGA केबल से कनेक्ट करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। VGA कनेक्टर को लगा दिया, देख सकते हैं एक बार ऑफ कर दिया, ऑफ हो चुका है। फिर से ऑन करेंगे, ऑन ऑफ चालू हो जाएगा, देख सकते हैं। अभी इसका पावर स्विच प्रेस करेंगे और देखिए इधर मेरा डिस्प्ले में देखिए आ चुका है इसका कनेक्शन। मैंने इधर से पावर ऑफ कर दिया, देख सकते हैं पावर ऑफ हो चुका है। फिर से इसको कनेक्ट करते हैं, देखिए फिर से पावर आ चुका है, इसमें ऑन ऑफ हो रहा है। इसका पावर स्विच प्रेस करते हैं, पावर स्विच जैसे प्रेस कर दिया लाइट स्टेबल हो गया और इधर देखिए मेरा डिस्प्ले में भी आ रहा है, ये भी ऑन करके। तो गाइज़ मेरा इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और मेरा चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और ये वीडियो मेरा कैसा था ज़रूर कमेंट में बताइएगा। थैंक यू।